वाह! तो अपने पशुओं के लिए चारे का प्रबंध करते हुए मुझे मिली ये चिड़िया का घोंसला और इसमें हैं 3 चिड़ियाएँ। 3 चिड़िया के बच्चे हैं इसमें। मुझे नहीं पता ये कौन-सी है, इनका नाम तो मुझे नहीं आइडेंटिफ़ाई हो रहा है ये क्या है। लेकिन ये शायद मैं अपनी मम्मी का इंतज़ार करते हुए, एक तो इतना बड़ा-सा मुँह करके बैठा हुआ है। मैं इनको छूऊँगी तो नहीं, क्योंकि अगर मैं इन्हें छूऊँगी तो शायद इनकी जो मम्मी है वो इनको नहीं लेगी और मैं इस टहनी को भी अभी नहीं काटूँगी कि नहीं तो इनको एक तो गर्मी हो जाएगी और फिर बड़ी चिड़िया इनको देख के शायद इन पर अटैक करे। तो मैं इनको छुपा देती हूँ, पर इससे पहले मैं चाह रही कि ये थोड़ा-सा दिखाना